क्या आपने कभी ध्यान दिया है हिचकी की आवाज कहां से आती है? ये अचानक आने वाली आवाज हमारे शरीर के अंदर से आती है। जब ये मसल अचानक सिकुड़ जाती है तभी हिचकी आती है। इससे हवा बहुत तेजी से अंदर खिंच जाती है, लेकिन उसी पल गले की एक छोटी सी परत अचानक बंद हो जाती है और उसी बंद होने से हिचकी की आवाज पैदा होती है। तेज खाने, ठंडी ड्रिंक या ज्यादा हंसने से ये ज्यादा होती है। वैज्ञानिक मानते हैं हिचकी एक पुराना शरीर का रिफ्लेक्स हो सकता है। अब जब भी हिचकी आए, आपको इसकी वजह पता होगी।